नमस्कार दोस्तों। आइए आज फिर से हम छोटे बच्चों के बारे में कुछ चर्चा करते हैं। जैसा कि मेरे चैनल का नाम उलझन सुलझन है, तो मैं आप लोगों की किसी भी उलझन, किसी भी समस्या का हल अपनी तरफ से जो दे सकती हूँ वो पूरी देने की कोशिश करती हूँ। तो ऐसी ही एक बच्चों की समस्या होती है जो कि नवजात शिशु से लेके 2-3 साल तक के बच्चों को भी होती है। इस छोटी सी समस्या का कारण और निवारण मैं दोनों बताऊंगी। अगर आपके बच्चे बड़े हो गए हैं तो भी मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और मेरे देखा करिए, मेरे वीडियोस को शेयर करिए, लोगों से बताइए कि ये चैनल है और ये इसको शेयर करके आप उन तक उस जानकारी को पहुंचाइए जिनके बच्चे छोटे हैं या जो अभी गर्भवती माएँ हैं जिनको होने वाले हैं। तो इस तरह से आपको जो है मेरा वीडियो दूसरों से शेयर करके अपनी जानकारी बांटने के काम आएगा। तो बने रहिएगा मेरे वीडियो पे, आप लोगों को मैं बताती हूँ। बच्चों की समस्या का नाम है हिचकी। आती तो बड़ों को भी है, लेकिन बच्चों को अगर आने लगती है हिचकी तो हम परेशान हो जाते हैं। तो देखिए, ये एक नवजात शिशु से लेके और 2-3 साल के बच्चों में ये कभी कभी प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज मैं आप लोगों को छोटे बच्चे, नवजात शिशु से लेके और 2-3 साल के बच्चों को किस लिए आती है, किसका क्या कारण है हिचकी आने का, और हिचकी को न आए इसके लिए क्या हमें करना चाहिए, क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए, ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो कारण और निवारण दोनों आप लोगों को मैं बताऊंगी। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जो नवजात शिशु होता है, जो 1 से 6 महीने के बच्चे होते हैं या थोड़े से भी 8 महीने के बच्चे, 10 महीने के, उसमें क्या होता है कि दूध जो माएँ पिलाती हैं तो ऐसा लगता है कि हमारा बच्चा हर आधे घंटे में भूखा हो गया, तो उसको हम जल्दी जल्दी दूध पिला देते हैं। तो ये जो जल्दी जल्दी थोड़ी थोड़ी देर में हम दूध पिलाते हैं ना, इससे भी बच्चों को हिचकी आने लगती है, क्योंकि वो क्या होता है कि उनकी ओवर ईटिंग हो जाती है, हम उनको ज्यादा दूध पिला देते हैं भूख से। तो पहला तो ये कारण हो जाता है, ठीक है। अब दूसरा कारण जो है नवजात शिशु में हिचकी आने का होता है, वो इसका उल्टा होता है। वो हम क्या करते हैं कि हम बहुत ज्यादा गैप पे दूध पिलाते हैं। जब बच्चा बहुत ज्यादा भूखा हो जाता है तब हम उसको दूध पिलाते हैं। तो वो जो है, चाहे आप बॉटल से पिला रहे हैं या अपना दूध पिला रहे हैं, बच्चा क्या करता है कि बहुत जोर जोर से सक करने लगता है, दूध को जोर जोर से चूसने लग जाता है, मतलब खींचता है अंदर। तो उसके साथ हवा अंदर चली जाती है। वो माँ के दूध के साथ या निप्पल का, जो बॉटल का निप्पल है, उसके साथ जो है हवा अंदर ले लेता है। उस हवा के कारण जो है वो उसको हिचकी आने लगती है। तो इस बात का ध्यान रखिए कि बच्चे को 2-2 घंटे के गैप पे आप दूध पिलाइए, ताकि बच्चा बहुत ज्यादा भूखा ना हो जाए। और बहुत जल्दी जल्दी पिलाएंगी तो उसकी ओवर ईटिंग हो जाएगी। दोनों से बचना है। तो 2 घंटे के गैप पे आप जो है नवजात शिशु को दूध पिलाते रहिए और थोड़ा थोड़ा दूध पिलाइए। बहुत ज्यादा उसको दूध मत पिलाइए, क्योंकि वो तो बच्चा है, उसको क्या मालूम है कितना पीना है। लेकिन थोड़ा थोड़ा दूध, थोड़ी मतलब 2-2 घंटे के गैप पे थोड़ा थोड़ा दूध पिलाइए। तो इससे काफी हद तक जो है वो हिचकी उसको नहीं आएगी। और तीसरी बात क्या होती है कि अक्सर माएँ जो है वो दूध पिला के और डकार देना भूल जाती हैं। कभी कभी नहीं आ रही डकार, ऐसे ही सुला दिया, थोड़ी देर थपाए, इसके बाद सुला दिया। तो ये मत करिए। हमेशा बच्चे को दूध पिलाने के बाद उसको पीठ पे लेके उसको पीठ को सहलाइए या थपथपाइए हल्के हाथों से। नहीं तो हल्का सा, जैसे 4-6 महीने का बच्चा है तो उसको आप ऐसे अपने थाइस पे बिठा करके, गोदी में बिठा के और ऐसे ऐसे उसकी पीठ को थपथप कर सकते हैं। उसको डकार आ जाएगी। तो बच्चे को डकार जरूर दिलाइए। अगर आप डकार नहीं दिलाती हैं तो वो गैस जो फॉर्म होती है, वो गैस भी आपको हिचकी का रूप ले लेती है, उससे भी हिचकी आती है छोटे बच्चों में। तो ये तो मैंने आपको बताया कि कैसे नवजात शिशु के जो है वो हिचकी से कैसे बचा जाए और क्या उसका कारण होता है और कैसे उसको जो है वो निपटा जाए। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो और थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं, 2 साल, 1 साल, इन बच्चों में हिचकी जो आती है, कारण वही है उनका भी। हम क्या होता है कि बच्चे को हम ध्यान नहीं देते हैं कि कब कब खाना खिलाना है। हम क्या करते हैं कि दुलार के मारे जो कहिए, कभी हमने उसको जो है वो रोटी खिला दी, फिर आधे घंटे के गैप पे उसको जो है जूस पिला दिया, फिर थोड़ी ही देर में उसको जो उसने फिर चॉकलेट मांगी वो दे दिया, फिर हमने कोई फ्रूट दे दिया। तो ये क्या होता है, इससे भी बच्चे को हिचकी आने लगती है। तो इससे बचने के लिए आप उसको जो है 2.5 से 3 घंटे के अंतराल पे दीजिए खाना।
अगर आप कुछ को खाने के लिए कोई एक चीज देती हैं तो उसके बाद जो है कम से कम 2-2.5 घंटे का गैप करके तब आप दूसरी चीज दीजिए। तो क्या होता है कि जो पहले जो चीज खाई है वो उसको हजम हो जाती है, फिर बच्चों को दूसरी चीज दीजिए। एक साथ काफी चीजें देने से क्या होगा, आपको जो है हिचकी आने लग जाएगी। तो आप इस समस्या से बचने के लिए बच्चे को जो है बहुत जल्दी जल्दी मत दीजिए खाने के लिए चीजें। इसके बाद दूसरा कारण क्या होता है कि इसमें भी यही कारण है कि बहुत देर से अगर आप खाना देंगी, बच्चा भूखा है तो बहुत जल्दी जल्दी खाने लगेगा। या वैसे भी मैंने देखा है बहुत लोग बोलते हैं कि जल्दी खाओ, तो बच्चे को जल्दी जल्दी खिलाते हैं। जल्दी जल्दी खाना मत खिलाइए। और अगर वो अपने हाथ से खाता है तो उसको भी मना करिए कि बेटा धीरे धीरे खाओ, जल्दी जल्दी खाते नहीं है। ये जल्दी जल्दी जो ईटिंग करते हैं बच्चे, खाते हैं, उससे भी हिचकी आने लग जाती है। तो जल्दी जल्दी खाने से भी बचाना है उनको, और जल्दी जल्दी खाना देने से भी बचाना है। तो ये ध्यान रखिए कि आपके बच्चे में हिचकी की अगर समस्या है तो उसको खाना जो है 2-2.5-3 घंटे के गैप पे ही खाना दीजिए, और आराम से खाने के लिए बोलिए, जल्दी जल्दी खाने के लिए मत कहिए। ये समस्या होती है। इसके बाद देखिए, हिचकी की एक और जो है वो कारण हो सकता है, कभी कभी बच्चों को जो है किसी न किसी चीज से एलर्जी होती है। कितने बच्चों को दूध से भी एलर्जी होती है, कितने बच्चों को आपने कोई फ्रूट खिलाया उससे भी एलर्जी होती है, कितने बच्चों को किसी अनाज से भी एलर्जी होती है। तो एक एलर्जी भी एक कारण होता है इस तरह की हिचकी आने का। तो इसके लिए आपको समझना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा कि बच्चा कौन सा चीज खा रहा है जिसके बाद जो है उसको हिचकियां आ रही है। इस बात का ध्यान देना पड़ेगा। ये पोल्यूशन से भी होता है, गैस वगैरह बनती है पेट में, उससे भी होता है, हिचकी आने लग जाती है। ये कारण होता है बच्चों की हिचकी आने का। देखिए, अगर हिचकी आपके बच्चे को आ रही है और वो थोड़ी देर के लिए आ रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप घबराइए मत। ना तो उसको आप यहाँ पे जो है गर्दन पे मारिए, ना उसको आप झुकाइए, ना आप हल्ला करिए, ना आप पैनिक होइए। उसके लिए कोई जरूरत नहीं है पैनिक होने की। उसको बिल्कुल लाइटली लीजिए और वो थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। और बच्चा है, अगर उसका ध्यान अपनी हिचकी पे ही जा रहा है, 1 साल 2 साल के बच्चे होते हैं, उनको बार बार उसी पे ध्यान जाता है, तो आप उस बच्चे को कोई उसका खिलौना जो उसको प्रिय है, कोई उसकी जो भी उसको चीज अच्छी लगती है, कोई उसकी बुक है, पेन है, पेंसिल है, जो उसको अच्छा लगता है, कलर्स है, ऐसा काम उसको, ऐसा खेल उसको करने के लिए दे दीजिए। वो उसमें इन्वॉल्व हो जाएगा तो उसका हिचकी पर से ध्यान चला जाएगा। इससे भी उसकी हिचकी खत्म हो जाएगी। और दोनों बच्चों में कारण एक ही होता है, लेकिन उसका तरीका अलग होता है हल करने का। और एक बात है कि अगर आपके बच्चे को हिचकी आधा घंटा 1 घंटा बहुत ज्यादा हिचकी आती है, दिन भर में कई बार आती है, तो उसके लिए आप डॉक्टर के पास जरूर जाइए। डॉक्टर को कंसल्ट करिए। घरेलू इलाज करने में मत लग जाइएगा, ये दे दे वो दे दे ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आपके बच्चे की हिचकी की समस्या ज्यादा है तो प्लीज कंसल्ट द डॉक्टर, ये आप ध्यान रखिएगा। तो मैंने आपको जो है देखिए बता दिया कि कारण क्या होता है और किस तरह से इस हिचकी से जो है, बच्चों की हिचकी से हम बच सकते हैं, ये मैंने आपको बताया। आप लोग बताइएगा कमेंट में कि मेरा वीडियो कैसा लगा। आशा करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप लोगों के काम आएगा। और अगले वीडियो में जो है मैं आप लोगों से जानना चाहती हूँ कि आप लोग क्या जानना चाहते हैं, किस बारे में मैं बताऊं। वैसे मैं आप लोगों को YouTube के बारे में जानकारी दूंगी, क्योंकि अब मेरे को जानकारी बहुत हो चुकी है YouTube के बारे में। उसकी भी कोई समस्या आप लोग की अगर हो, कुछ भी आप YouTube के बारे में जानना चाहते हो, तो मुझे कमेंट में बताइएगा। आप लोग लिखिएगा, हिंदी में लिखिए चाहे इंग्लिश में लिखिए, भोजपुरी भी मुझे आती है, आप भोजपुरी में भी लिख के पूछ सकते हो। आप मुझे बताइए कि मैं किस चीज के बारे में वीडियोस बनाऊं जो आप लोगों को पसंद है, उसी चीज के बारे में मैं वीडियो बनाऊंगी। मैं अपने बारे में बता दे रही हूँ आपको कि आने वाले दिनों में मैं कुछ वीडियोस YouTube के बारे में बताने के लिए बनाऊंगी। तो अब इस वीडियो को आप जो है वो लाइक करिए, शेयर करिए, और आप लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।